अरे आज ये कितने सारे बिस्कुट लाई है, भूख भी लग रही है। एक तो ले भी लिया इसने। चलो ऊपर चढ़ के देखता। अरे अंदर तो क्रीम लगा है, इसका मतलब इसे खाने में मजा आएगा। चलो उस वाले क्रीम को पहले खाता हूँ। ये मैं आ गया। ये क्रीम तो देखने में ही कितना अच्छा है, खा के देखता हूँ। ये सारा खत्म हो गया। वाह, इसे खाकर तो मजा ही आ गया। मेरा पेट भी फुल हो गया। अरे मंकी, तू यहाँ मेरा सारा क्रीम खा दिया। तुझे तो मैं ये ले, अब तुझे मैं खाऊंगी। अरे ऐसा मत कर। नहीं, अरे नहीं। अरे मैं फिर से यहाँ आ गया। लगता है मुझे निकलने के लिए फिर से लात मारनी पड़ेगी। अरे चुड़ैल निकाल, जल्दी निकाल मुझे।